स्टेशन मुरादाबाद का। हम जा रहे हैं आज अपने काम पे बाहर। अब देख रहे हो कितने जने सो रहे हैं सड़क पर। ये मैं निकल चुका हूँ यहाँ से। मैं जा रहा हूँ, देखो स्टेशन के पास में हूँ। ये ट्रेन खड़ी है देखो हमारी वाली, जिसमें हम जाएंगे। ये देखो भीड़ भाड़ कितनी चल रही है। बाहर ऐसा लग रहा है इसमें ट्रेन में जगह मिल जाएगी। कुछ पूछो मत ना, बहुत ज़्यादा भीड़ हो रहा है। ये देखो कभी ओवरलोड चल रही है मामला ना, चलो कभी ओवरलोड मामला। मिल जाएगी ना जगह हमें आज। भीड़ भाड़ ट्रेन के अंदर भाई सब जगह देख लो, कतई भी बिल्कुल मजा नहीं आ रहा। देख लो